किसान रामू ने अपने सूखे खेत में काम किया। उसका पुराना बैल भोलू धूप में हाँफ रहा था। एक भयंकर सूखे ने मिट्टी को कठोर कर दिया था। बस थोड़ा और भोलू, रामू ने पसीना पोंछते हुए फुसफुसाया। उस रात हल्की बारिश हुई। अगली सुबह भोलू ने अब नरम हो चुकी मिट्टी को आसानी से जोत दिया। रामू ने अपने वफादार दोस्त को सहलाते हुए मुस्कुराया, यह जानते हुए कि उनकी कड़ी मेहनत का फल मिल गया था। वीडियो को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना न भूलें।